नमस्कार दोस्तों, आज एक डेल ऑप्टीप्लेक्स 3060 मॉडल का SSD M.2 इंस्टॉलेशन होगा। पहले ये जो डेस्कटॉप है, इसको जो दो स्क्रू है, इधर नीचे एक स्क्रू है और ऊपर के एक स्क्रू है, ये दोनों खोलना पड़ेगा। ये दोनों स्क्रू खोलने के बाद इसको कवर खोलना पड़ेगा। ये इधर थोड़ा सा प्रेस करेगा तो खुल जाएगा। अभी प्लास्टिक का जो लॉक है, तीन लॉक के थोड़ा ऊपर प्रेस करेगा तो ऑटोमेटिक ये कवर खुल जाएगा। उसके बाद ये जो लॉक है ब्लू कलर का, जो CD ड्राइव का और हार्ड ड्राइव का, इसको थोड़ा अपोजिट साइड में प्रेस करेगा। उसके बाद ये थोड़ा ऊपर करके ये खुल जाएगा। इधर लॉक है, दो लॉक से अटक रहता है इसका। ये देखिए, ये SSD है M.2 का। इसका थोड़ा प्रॉब्लम आया है तो इसको चेंज करना पड़ेगा। अभी इस SSD का भी खोल रहा हूँ। ये SSD खोल दिया। अभी हम दूसरा SSD लगाएगा EMV का। ये EMVM का SSD है, अच्छा SSD है। इसका 5 ईयर वारंटी है। ये 256 GB है। इस गुड SSD। इसको हम इसमें असेंबल करेंगे। इसमें थोड़ा जो नॉच है, इसको आप ठीक से लगा के थोड़ा प्रेस कर देगा तो ऑटोमेटिक इसके अंदर घुस जाएगा। अब इसको टाइट करने वाला हूँ। ये स्क्रू लेके धीरे से टाइट करना पड़ेगा, क्योंकि नीचे IC वगैरह है, थोड़ा लग जाएगा तो प्रॉब्लम आ जाएगा। पूरा टाइट है। अभी हम इसको CD ड्राइव इसको असेंबल करने देंगे। ये जो लॉक है इसके अंदर फिट करना पड़ेगा। अभी दो लॉक इसके अंदर डाल के उसके बाद ये जो लॉक था ब्लू कलर का, ये लग गया। ये लॉक थोड़ा इधर प्रेस करना पड़ेगा। ये लॉक हो गया। अभी जैसा ये कवर था, ये कवर जो लॉक है, तीन लॉक, इसका नीचे से पहले थोड़ा पकड़ के उसको बाद इसको ऊपर कर देगा तो लॉक हो जाएगा। इसको देखिए, इस लॉक को इसके अंदर में दिया, देने के बाद थोड़ा धीरे से इसको ऊपर किया, ये लॉक हो गया। ये जो लॉक है पूरा देख लेना चाहिए, ये तीन लॉक ठीक से पड़ा है कि नहीं। अभी हम इसको कवर क्लोज कर देंगे। कवर क्लोज करके दो स्क्रू टाइट देने के बाद
अभी स्क्रू टाइट देने के बाद इसमें विंडो इंस्टॉल होगा। अभी हो गया। ये हमारा बूटेबल पेन ड्राइव है। अभी इसको पावर ऑन कर रहा हूँ। इसके बाद इसको कीबोर्ड में F12 बटन प्रेस करना पड़ेगा। इसके बाद ये ऑप्शन आ गया बूटेबल UEFI बूट मोड का। ये डेस्कटॉप है तो मेरा पेन ड्राइव में UEFI का बूटेबल पेन ड्राइव है, तो इसका हम क्लिक करेंगे, एंटर दबा के नेक्स्ट होगा। अभी थोड़ा सा टाइम लेंगे। थोड़ा सा टाइम लेने के बाद ये ऑटोमेटिक विंडोज़ का अंदर चला जाएगा। अभी प्रोग्राम स्टार्ट हो गया। ये देखिए, ये जो ऑप्शन है इसका हम नेक्स्ट करेंगे। अब इसको लैंग्वेज सेट कर सकते हो, स्टेट सेट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद इंस्टॉल नाउ। जो जो इसको कॉन्फ़िगरेशन है वही आपको देख के सिलेक्ट करना पड़ेगा। अभी इसको टर्म्स एंड कंडीशन जो है विंडोज़ का, इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। इसको बॉक्स में क्लिक करने के बाद ये नेक्स्ट होगा। इसके बाद हम नीचे कस्टम विंडो ओनली एडवांस में क्लिक करेंगे। इसके बाद आ गया हमारा नया SSD जो लगाया था। इसका हम 256 GB में इसको हम 2 डिवीज़न में भाग कर सकते हैं, नहीं तो एक डिवीज़न में। हमको ज़रूरत नहीं है, हमको एक ही डिवीज़न सही लगता है, तो मैं एक ही डिवीज़न में सेट कर रहा हूँ। बस उसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे। इसका हम थोड़ा विंडोज़ को थोड़ा प्रोसेसिंग चलेगा। ये 1 से स्टार्ट होके 100 तक टाइम लेगा। ये टाइम लेगा लगभग 2 या 3 मिनट। अभी हम थोड़ा वीडियो को स्किप करके रखता हूँ हम। अभी 78% हो गया। अभी इंस्टॉलेशन पूरा 100% कंप्लीट होने के बाद ये पूरा फ्यूचर इंस्टॉलेशन अपडेट में थोड़ा टाइम लेगा। और इसके बाद हम इसको रिस्टार्ट करेंगे। ये ऑटो रिस्टार्ट हो जाएगा, नहीं तो हम रिस्टार्ट नाउ के बटन में दबा के रिस्टार्ट कर सकते हैं। इसमें थोड़ा टाइम लेगा प्रोसेसिंग वगैरह में। इस पर गेटिंग रेडी दिखाएगा। ये थोड़ा टाइम लगेगा इसको प्रोसेसिंग होने में थोड़ा। ये अपने आप ही होगा, इसको कुछ करना नहीं पड़ेगा। ये रिस्टार्ट होगा, स्टार्ट होगा।
ये फिर से रिस्टार्ट हो रहा है। देखिए फिर रिस्टार्ट हुआ, फिर डिस्प्ले आएगा, फिर रिस्टार्ट होगा। अभी ये थोड़ा सेटअप होगा इसमें। ये कौन सा स्टेट है पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा। आपका जो भी स्टेट है आपको वो सिलेक्ट करके यस करना पड़ेगा। हमारा स्टेट है इंडिया, हम इंडिया सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद कीबोर्ड का लैंग्वेज चूज़ करना पड़ेगा। हमारा इंग्लिश है तो इंग्लिश। इसको बोल रहा दूसरा कीबोर्ड सेलेक्ट करने के। जो भी ऑप्शन है आप देख कर ही समझ जाओ क्या बोलना चाहते हैं। इसका नाम सेलेक्ट करना पड़ेगा, आप किसी का कौन सा नाम देंगे। वो हम इसमें डेल दूंगा, डेल नाम देके यस। आप पासवर्ड दे सकते हो, नहीं तो ओके यस कर सकते हो। इसमें जो भी ऑप्शन है आप यस कर दीजिए, इसको भी एक्सेप्ट कर दीजिए। अभी थोड़ा टाइम लेगा, टाइम लेने। सब कुछ रेडी है बोल रहा है, थोड़ा टाइम लेने के लिए बोल रहा है। थोड़ा टाइम ले रहा है इसको सेटअप में होने के लिए। अभी कंप्लीट हो गया। अभी हमारा विंडोज़ रेडी है। ओके, विंडोज़ इंस्टॉलेशन डन।